हेलो गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। मेरा नाम अमरदीप गोयल। आज मेरे पास Hyundai Elite i20 है। उसका स्पीकर टेस्ट कर लेते हैं हम एक बार। तो फ़ोन कनेक्ट कर लेते हैं, ब्लूटूथ से सॉन्ग चला लेते हैं। तो आप ये देख ही सकते हैं गाइस वॉल्यूम। अभी मैं चारों डोर्स बंद करके साउंड चेक कर रहा हूँ। पहले सारे बूट हो गया, डोर सारे बंद है। आप साउंड देख सकते हैं। हमें यहाँ पे 4 स्पीकर 2 ट्विटर मिल जाते हैं। फ्रंट में 2। तो गाइस हमें 2 ट्विटर नहीं 4 ट्विटर मिल जाते हैं चारों डोर्स पे हमें 4 स्पीकर के साथ में। अभी तो देख ही सकते हैं। अभी हम लोग पहले मीडियम वॉल्यूम पे चेक कर लेते हैं। 18 की वॉल्यूम पे देखेंगे तो हम लोग वॉइस देख सकते हैं आप लोग। तो 30 की वॉल्यूम पे देखते हैं तो वॉइस बिल्कुल बढ़िया है। बेस वगैरह कुछ उसका फट नहीं रहा, बिल्कुल क्लियरिटी आ रही है, आप लोग देख ही सकते हैं। मैं एक बार इसकी वॉल्यूम फुल करके चलाता हूँ। हमें इसमें हाईएस्ट वॉल्यूम 45 मिल जाती है। इसमें वॉल्यूम बिल्कुल बढ़िया है, साउंड कहीं पे स्पीकर फट नहीं रहे। स्टॉक स्पीकर मिलता है हमें कंपनी के साथ। अभी तक कोई मॉडिफिकेशन नहीं हुई स्पीकर के साथ में। तो गाइस हमें इसमें 4 स्पीकर मिलते हैं। मैंने बताया 4 ट्विटर। तो इसमें RK म्यूजिक के स्पीकर मिल जाते हैं, हमें स्टॉक मिल जाते हैं कंपनी की तरफ से। तो हाईएस्ट वॉल्यूम मैंने दिखाया था आपको करके। तो बिल्कुल भी स्पीकर, बिल्कुल भी बेस वगैरह कुछ नहीं फट रहा है इसका। हम लोग बिल्कुल बढ़िया स्पीकर मिल जाते हैं, हमें कोई नीड नहीं है मॉडिफाई चेंज करवाने की। हाँ, अगर बिल्कुल ही बेस वाला है, लोग जिनको बेस का शौक ज़्यादा है तो वो लोग बाहर से मॉडिफाई करा सकते हैं। अदरवाइज़ बिल्कुल बढ़िया स्पीकर मिल जाते हैं कंपनी की तरफ से। तो वैसे अगर हम बाहर की सारे दरवाजे खोल के, डोर्स वगैरह खोल के इसका स्पीकर टेस्ट कर लेते हैं एक बार। तो गाइस मैंने चारों डोर्स खोल लिया, आप देख ही सकते हैं। अब हम डोर खोल के स्पीकर टेस्ट कर लेते हैं। तो गाइस आप लोग देख ही सकते हैं 45 की बिल्कुल हायर वॉल्यूम पे चला रहे थे हम लोग साउंड। तो बिल्कुल दरवाजे खोल के बिल्कुल बढ़िया साउंड आ रहा था, कहीं पर भी इसका बेस वगैरह कुछ भी नहीं फट रहा था। मैं बोलूँगा कंपनी बिल्कुल बढ़िया स्पीकर दे रही है मैं स्टॉक में। तो मैं ये रिकमेंड करूँगा चेंज करवाने की, हमें मॉडिफाई की कोई नीड नहीं है। एक बार कम वॉल्यूम पे चेक कर लेते हैं। कम वॉल्यूम पे गाइस मैं कम वॉल्यूम पे कहूँगा कि इसके तो बिल्कुल फुल वॉल्यूम करते हैं तो साउंड बिल्कुल मस्त निकल कर आता है। बट हाँ, कम वॉल्यूम में 15 या 20 25 का आसपास वॉल्यूम करते हैं हम यूज़। तो हमें इतना बढ़िया, मतलब इतना अच्छा साउंड तेज़ आता नहीं है, बिल्कुल ही लो साउंड में आता है। तो जो फुल वॉल्यूम पे मज़ा आ रहा था हमें। कोई स्पीकर में कोई जरूरत नहीं चेंज करवाने के लिए, हमें 4 स्पीकर मिल जाते हैं। तो गाइस आपने अगर इतना वीडियो देखो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन बटन दबा दे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच।